हेलो गाइस, आज मेरे पास एक फ़ोन आया है थोड़ा ख़राब कंडीशन में। अच्छा, कस्टमर अभी फ़ोन लेके गया है, इसका क्या क्या ख़राब हो चुका है वो सब देख के पहले मुझको बताना, फिर रिपेयर करना। ठीक है। बात करते करते पता चला गुस्सा के कारण फ़ोन पटक दिया है, और पटका हुआ फ़ोन दुकान में आने पर हम लोग को बहुत खुशी लगता है क्योंकि इसमें मोटा खर्चा होगा अभी। और आप लोगों का भी जब गुस्सा चढ़े फ़ोन को तोड़ दीजिएगा और मेरे दुकान में ले आइएगा, हम चीप एंड बेस्ट रेट में इसको रिपेयर कर देंगे। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तो चलिए अभी मेन मुद्दे पे आते हैं। ये वाला फ़ोन चेक कर लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ डिस्प्ले इसका ब्रोकन हुआ है। नया डिस्प्ले लगाने पर फ़ोन फिर से रनिंग कंडीशन हो जाएगा। तो अभी चलते हैं मार्केट की तरफ इसका डिस्प्ले लगाना। ठीक है, समझ गया। तो अभी इसका डिस्प्ले लेके चले भी आए, तो पहले इसको चेक कर ले, डिस्प्ले सही से वर्क कर देखेंगे, उसके बाद इसको फिटिंग कर देंगे और कस्टमर को हैंड ओवर कर देंगे। डिस्प्ले क्वालिटी पास हो चुका है, अब इसको अच्छे से फिटिंग कर देते हैं। कस्टमर भी आ चुका है। मिलते हैं अभी दूसरा और कोई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।